वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक फाइट। तो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बोया BY-M1 की। ये देख सकते हैं, ऑफलाइन बाय किया है मैंने ये। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो गाइस चलें इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। हमारा बोया BY-M1 माइक, ये देख सकते हैं। इसको आज वेरीफाई करके भी देखेंगे और इसके रिव्यू भी है, अनबॉक्सिंग करके देखते हैं इसको। इसका सबसे पहले यहाँ से ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर एक ये पाउच है, ये देख लें, बोया लिखा हुआ है। और क्या है इसके अंदर, ये सब कुछ है। ये चॉपर सा है इसके अंदर देखते हैं क्या है। और ये फिल्टर, ये एक और पता नहीं कौन सी चीज़ है। ये क्लिप है, होल्डर लगाने के लिए कॉलर पे। ये सेल भी इसके अंदर डलता है, कैमरे पे लगाएंगे तो। और ये पता नहीं क्या है, जहर। ये इसके साथ बुकलेट भी दी गई है बोया की। ये देखें, इसमें सारा कुछ दिया हुआ, किस तरह इसे यूज़ करना है, किस तरह होगा। ये कार्ड सा है, ये इसका बॉक्स। इधर से ये वेरीफाई होगा ये QR से। तो माइक, ये पाउच खोल के देख लेते हैं अंदर है किस तरह का। ये लेदर जैसी है पाउच। हाँ, तो ये रहा माइक और कुछ भी नहीं है। देखें कितनी लंबी इसकी वायर है, बहुत बड़ा लंबा माइक है। और ये देखें, फोकस नहीं हो रहा यार। ये कैमरे का भी लग जाएगा, बटन ऊपर कर देना कैमरे के लिए, स्मार्टफोन के लिए नीचे कर देना है बटन। ये 3.5 mm की है, ये मोबाइल के लिए। ये देखिए, इसके ऊपर आपने ये फोम लगाना है। देखिए मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ, ऐसे ये फोम लग जाएगा इसके ऊपर। इसके साथ ये क्लिप भी लग जाएगा, ये देखें। और जब आपने ये एम्पलीफायर के साथ लगाना हो तो ये 3.5 mm इसके पीछे दे देनी है ऐसे। ये सेल इसके अंदर डलेगा, यहाँ पर इधर से ओपन हो जाएगा। ये कैमरे के लिए है, सेल भी डाल सकते हैं आप। इधर देख सकते हैं, ये है जगह, लेकिन मैं नहीं डालूँगा अभी। मैंने कौन सा कैमरे के साथ यूज़ करना है। और चलें अब इसको वेरीफाई करते हैं, तो अभी पता लग जाएगा रियल है कि फेक है। ये देख सकते हैं, इधर स्क्रैच कोड दिया, से स्क्रैच करते हैं हम। फिर अपने मोबाइल, दूसरे मोबाइल से QR स्कैन करते हैं इसका। ठीक है, इसके लिए आप अपना मोबाइल लें, अंदर QR की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें आप। ये QR स्कैनर खुद ही चलेगी, ये मैंने अभी डाउनलोड ही की है, ये देख सकते हैं। और यहाँ से ये आप स्कैन करें इसका QR, देखते हैं होता है कि नहीं। इसे फोकस, ये लिंक आ गया, देखें। ये ओपन में जाएं, क्रोम ब्राउज़र नहीं है मेरे ख्याल से इसके अंदर। ये ओपन नहीं हो रहा, ये आ चुका। ओह, ओपन हुआ तो था अभी, पता नहीं क्या। सो ये देखें, ये ऑटोमेटिकली इधर एक कोड आ गया, ये इंक्वायरी कोड। इधर से इंक्वायरी पे जाएं, ये देख सकते हैं ये फेक है, ये असली बोया का नहीं है, ये पाकिस्तानी बोया है। फोकस नहीं कर रहा, ये देखें, ये पाकिस्तान का ही है इसका मतलब। ठीक है, दुकानदार ने भी पाकिस्तान का ही कहा था, लेकिन जो भी है सही है, बोया का तो है। ये सब कुछ है। हम लोग माइक टेस्ट करते हैं। अभी जो आप हमारी आवाज़ सुन रहे हैं ना,
ये माइक लगाए बगैर ओरिजिनल मोबाइल वाले माइक की, और मैं ये बोया का माइक लगा के आपको आवाज़ सुनाता हूँ। तो ये वीडियो में पोस्ट करके माइक लगा के आपको सुनाता हूँ। सो गाइस, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ये बोया BYM1 माइक है, देख सकते हैं। ऑफलाइन बाय किया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। अगर आप बाय करना चाहते हैं तो एक ओरिजिनल भी कर सकते हैं, और पाकिस्तानी का भी लिंक दे देंगे हम आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। बहुत ही अच्छा माइक है ये, बैकग्राउंड की नॉइज़ को ये रिमूव कर देता है, सही है। अच्छी आवाज़ है। आपको अब जो अब आवाज़ सुनाई दे रही है बोया BYM1 है। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट टेक वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।